यू आर वॉचिंग zync9works। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं एक प्रोडक्ट लाया हूं जो है हैंडलबार इंडिकेटर लाइट। तो कैसे इसको कोई भी स्कूटर या व्हीकल में इंस्टॉल करते हैं, तो उसकी मैं प्रोसेसर दिखाता हूं कि किस तरह से आपको कोई भी व्हीकल में इंस्टॉल करना है। तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल लाइट को इंस्टॉल करने के लिए ये हेडलाइट वाला पोर्शन और ये पोर्शन दोनों निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसकी वायरिंग इसके अंदर आती है। तो चलिए इन दोनों को ओपन करते हैं। अभी हमने फ्रंट का जो गार्ड था वो निकाल लिया है। तो ये जो ग्रीन कलर है वो न्यूट्रल है। तो मतलब अभी आपको जो राइट साइड की इंडिकेटर वाली लाइट लगानी हो, तो उसमें ये जो ब्लैक वायर है, ये ब्लैक वायर, उसको आपको ये जो ग्रीन वाला कनेक्शन है उसके अंदर पुट करना पड़ेगा। और जो ये रेड वाला है वो इंडिकेटर का है, तो उसको आप ये जो ब्लू वाला वायर है उसके अंदर पुट कर दीजिए। ऐसे ही जो ये लेफ्ट वाला वायर का कनेक्शन है सिग्नल लाइट का, उसमें आप लेफ्ट वाला इंडिकेटर लगा सकते हैं। फिर इसको प्लग इन कर दीजिए, जैसे जो सिग्नल लाइट का कनेक्शन था उसके साथ ही। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जो लाइट है इंडिकेटर वाली, उसको लगाने के लिए ये वाला जो रबर का पोर्शन है उसको थोड़ा काटना पड़ेगा। फिर जो ये वायरिंग है पूरी, ये तीनों के तीनों वायर इधर से थ्रू निकलेंगे पाइप के थ्रू, और इधर से हमें बाहर से ये जो ड्रिल होल करवाना है उसके अंदर से ये तीनों वायर निकलेंगे, जिसमें से जो एक वायर है ये व्हाइट वाला जो हेडलाइट के पोर्शन वाले में लगेगा। ये जो हेडलाइट वाला होल्डर है उसके अंदर लगेगा, यहाँ पर बीच में। ये जो ब्लैक वाला वायर है वो न्यूट्रल का है, और ये जो रेड वाला वायर है वो इंडिकेटर का है, जो इंडिकेटर वाले स्लॉट में लगेगा। ये इधर लो बीम में जाएगा, ये जो लो बीम है उसके अंदर। बाकी ये जो राइट साइड वाला इंडिकेटर का कनेक्शन ये हो गया, और ये लेफ्ट साइड वाले इंडिकेटर का कनेक्शन हो गया है इधर। सो गाइस, एज यू कैन सी लाइट लग चुकी है और प्रॉपर वर्क भी कर रही है, इधर आप देख सकते हैं। पर अनफॉर्चुनेटली लाइट ऑरेंज की जगह ये पिंक आ गई है। सो एकदम इजी था इंस्टॉलेशन, आप घर पे कर सकते हैं। अभी मैं आपको